हेलो दोस्तों, आप सभी को हमारे YouTube चैनल पर स्वागत है। आज का हमारा वीडियो है हैमर ड्रिल मशीन रिपेयरिंग कैसे करते हैं। दोस्तों, हमारा YouTube चैनल का नाम है NH इलेक्ट्रिकल वर्क। हमारे YouTube चैनल पर इलेक्ट्रिकल से जुड़े हर वीडियो रहेगा और रिपेयरिंग करते रहूँगा। वायरिंग से लेकर सब कुछ, मतलब मोटर वाइंडिंग, फैन वाइंडिंग और ड्रिल मशीन, ग्राइंडर, सब कुछ रिपेयरिंग होता है और वाइंडिंग भी होता है। और वायरिंग का जो बाहर काम रहेगा उसका भी वीडियो अलग से अपलोड करूँगा, मैं इसी चैनल पर करूँगा। तो हमें ज़रूर सपोर्ट करें और चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियो को लाइक करें। और कोई काम करने में दिक्कत आ रहा है तो कमेंट करके आप लोग बता सकते हो, मैं उसका ज़रूर रिप्लाई करूँगा। दोस्तों, वीडियो बनाने में और एडिट करने में बहुत मेहनत लगता है, हमें ज़रूर सपोर्ट करें और वीडियो को लास्ट तक देखते रहें।